चलो खाड़ी। अब रास्ता बहुत खराब ना है बे, पानी गिरे हो ही मैं चला तुम्हें। तो अभी जा रहे हैं नाश्ता पहुंचाने खाड़ी। पहुंच गए हैं। अब जेसीबी देखते हैं कैसे कर रहा है जेसीबी। नाच चूस तो नहीं रहा है। पूरा खेत लग रहा है। फाइनली जेसीबी के पास पहुंच गए हैं। तो आप देख रहे हैं जेसीबी प्लान कर रहा है खेत को। तो खाना पहुंचाती है, खाना नाश्ता। बैक टू होम। चल अब घर सारे पथरा मारा। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. अभी घर पहुंच गए। तो आज बना है चावल का रोटी और है करेला और चटनी। और संदीप बना रहे हैं लैम्बोर्गिनी चलाई जानी हो। पता नहीं था मुर्गी जितनी इतना काहे करवा था। ये गाड़ी बन रहा है बहुत मेहनतों से। ले देखो इसमें डग्गा लगाएगा फिर खत्म चलाएगा। अरे उसमें चक्का नहीं लगा है, चक्का भी लगेगा। टायर चक्का लगेगा। तो अभी पेपर लिखने जा रहे हैं। आज तीसरा पेपर है। आज बिजनेस मैथमेटिक्स का है तो लिख लेते हैं। तो अभी चलते हैं संदीप के घर। तो अभी काम किए हैं तो अभी पूरा खत्म हो गया, मतलब पूरा भीग गया पसीना से। तो अब चलते हैं। संदीप लोग क्या कर रहे हैं। तो अभी कितना बज रहा है, 6 बज चुका है। तो चलते हैं, देखते हैं हम लोग क्या कर रहे हैं। बन गया नीचे का बीडीसी क्या कहते हैं। चलते हैं। मत खाद गली बनावे। आलू का तो चटनी बना है और कहाँ है ऊपर दिखा, बरबट्टी साग और चावल और पानी 1 लोटा। अरे ये तुम लोग क्या बना रहे हो। चिम्बा चुपा का। ठीक है, अब यहाँ पर हो चुका है, हम लोग बस भरवंड करने आए हैं। अब चलते हैं घर। थोड़ा सा
संदीप घर से आ चुके हैं, अब थोड़ा सा नहा लेते हैं, पूरा पसीना पसीना हो गया है, तो चलते हैं। अभी नहा चुके हैं, तो फाइनली वी आर गो टू सम एल्स, कहीं भी जा सकते हैं। देखते हैं बाहर रोड में क्या हो रहा है। यार उठ गया है। इस रोड में कुछ नहीं हो रहा है। तो आज बना है आलू टमाटर का साग और चावल। अभी खा लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल सुबह। हाँ, कल ही सुबह मिलेंगे। गुड नाइट, सी यू। He said one day you'll leave this world behind.